Hello friend, yesterday we have seen rotary compressor and rotary compressor and dynamic compressor. Okay, rotary compressor is a part of continuous displacement compressor, and in dynamic compressor there are two types of compressor: axial flow compressor and centrifugal compressor. Okay. Again, in yesterday's lecture, in previous lecture, we have seen reciprocating compressor also. Reciprocating compressor and rotary compressor are the part of positive displacement compressor. Positive displacement compressor means compression takes place by lowering the volume of air. Clear? And in dynamic compression, volume does not change to compress the air. Only mechanical energy is imparted on air, so that pressure of that air increases. Clear? So in positive displacement compressor, volume is decreases, that is why compression occurs. And in dynamic compressor, energy is supplied to the air or energy is imparted on air to raise its pressure and temperature. Okay. So in positive displacement compressor, we have two types of compressor: reciprocating and rotary compressor. What is the difference between reciprocating and rotary compressor here? Reciprocating compressor is used where air requirement is less but pressure required of air is large. Means we want to have a large pressure as air, then we can use reciprocating compressor. But discharge of reciprocating compressor is less. Less volume of air can be taken out from the reciprocating compressor. And in rotary compressor, pressure attained with rotary compressor is less but discharge is large, means we can have large volume of air whose temperature is somewhat lower than reciprocating temperature. Matlab agar hame jyada pressure ki air chahiye to hum reciprocating use karenge, agar hame kam pressure ki air chahiye to hum rotary compressor use karenge. Reciprocating compressor mein kam volume bahar aata hai air ka, matlab uska discharge kam rehta hai. रोटरी कंप्रेसर का डिस्चार्ज ज्यादा रहता है, मतलब रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर में कम डिस्चार्ज और ज्यादा प्रेशर मिलेगा, रोटरी कंप्रेसर में ज्यादा डिस्चार्ज और कम प्रेशर मिलेगा. सो अकॉर्डिंगली व्हाट इज अवर रिक्वायरमेंट, वी कैन चूज व्हाट टू यूज, आइदर रेसिप्रोकेटिंग और रोटरी कंप्रेसर. इफ अवर एम इज टू हैव प्रेशर एज एयर, देन वी विल गो फॉर रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर. इफ अवर एम इज टू हैव मैक्सिमम अमाउंट ऑफ एयर, देन वी कैन विथ लेस प्रेशर, then we can go for rotary compressor. Now today's lecture we have seen that we will see vacuum pump. There are number of types of vacuum pump. So first is rotary vacuum pump. Pump and compressor is somewhat same, or somewhat means it closely same, means we can use same instrument either pump or compressor. So what is here? Vacuum pump means vacuum is created. Okay, so to create vacuum, we have one combustion chamber where
So, अगर हमें इसको कंप्रेसर बोल के यूज करना है तो हम कंप्रेसर बोल के भी यूज कर सकते हैं, अगर हमें इसे वैक्यूम पंप बोल के यूज करना है जो जो बाहर का अंदर खींचेगा, अंदर खींचने के लिए इसका प्रेशर कम होना जरूरी है, मतलब यहाँ पर वैक्यूम होना जरूरी है, इसको इसीलिए इसको वैक्यूम पंप बोलते हैं। अगर इसे हम आइदर कंप्रेसर भी यूज कर सकते हैं एक इंस्ट्रूमेंट को, या वैक्यूम पंप भी यूज कर सकते हैं। दिस इज रोटरी वेन वैक्यूम पंप यूज है इनलेट वाल्व एग्जॉस्ट वाल्व। What is the difference in the it is always open. Inlet valve को कोई valve नहीं रहेगा, लेकिन exhaust valve seal रहता है oil levels. मतलब जब अंदर का pressure बढ़ेगा तभी exhaust valve खुलेगा और air बाहर जाएगी. So it is it has oil sealed exhaust valve. Clear? So inlet valve is continuously open. Now it is consists of one stator. Stator means your fixed portion and inside it it is have a rotor which is rotated, that is why it is rotor, but this rotor rotates eccentrically, this is not concentrical to this stator, ye eccentrically rotate hoga. Again there is one slot and in that slot vanes are placed, okay, that vanes are attached with spring, that is to make able to air come out of this rotor. Clear? Understood? Inlet valve continues open. Exhaust valve is oil sealed, means when pressure inside generated more than outside air, then exhaust valve will open. Stator, which is fixed, rotor eccentrically rotate inside the stator. Eccentrically means दोनों का center अलग अलग है rotation का. मतलब stator का center अलग है जो rotate नहीं होगा और rotor का center अलग है. Eccentric आपको मालूम है. उसके बीच में वेन रहता है जो स्प्रिंग से कनेक्टेड रहता है जो वेन को बाहर आने में मदद करता है. ओके, अब ये वेन स्टेटर को टच रहता है तो इसलिए सील रहता है, मतलब जैसे ये घूमेगा, देखो इधर भी आप देख सकते हो, जैसे घूमेगा सपोज ये ऐसा ऊपर हो गया, वर्टिकल पोजीशन में आ गया, व्हाट विल हैपन, व्हाट एवर एयर कमिंग इनसाइड कैन नॉट गो टू द अनदर पोर्शन ऑफ द दिस चेंबर बिकॉज दिस वेन form a sealed which does not allow this air to go this side. Okay, so जो भी air अंदर आएगी वो जैसे जैसे rotor move होगा वैसे वैसे space कम ज्यादा होगा, यहाँ पर उसका pressure बढ़ेगा. Clear? This is nothing but the chamber inside pressure of air increases. Understood? ये दूसरे side में नहीं जा सकते, दूसरे side में कब जाएगा, when this when these vanes got wear out, जब ये vane के tip wear out होंगे तभी ये उस side में जा सकेगा, लेकिन तब तक हम vane बदल चुके होंगे. Okay, so this vane form a seal, so whatever air comes inside because of this rotation of rotor and position of this vane, whatever amount of air coming inside which is again compressed and sent to the outside, so vacuum is created here, another air will be inside. Understood? And when pressure is more than outside air, then this oil sealed exhaust valve get open. And whatever pressurized gas, it may gas, it may liquid, it may air, which go out. And suction is created here, or vacuum is created. Here, so this is rotary vane vacuum pump. It is very similar to our rotary vane rotary compressor. Here, this is the description. This is inlet valve. This is line diagram. Inlet valve, exhaust valve, oil seal. This is rotor. This is stator. ये vane है. ये vane जैसे position बदलेगी, ये अंदर आएगा. जैसे rotor की position बदलेगी, air अंदर आएगा. Entire air compress होगा, बाहर चले जाएगा. बाहर चले जाएगा, यहाँ पर suction create होगा, फिर से नई air आएगी. Air या gas जो भी हो. मतलब बाहर ये यहाँ पर हम vacuum create करें. That is why it is vacuum. Okay. Next is diaphragm vacuum pump. This is the construction of diaphragm vacuum pump. One is diaphragm, this horizontal line is diaphragm. Okay, this two is head cover, this three is housing, four is connecting rod, five is suction chamber. Suction chamber means gap between diaphragm and head cover and diaphragm, iske beech ka jo gap hai use suction chamber के, and six walls, inlet valve and outlet. यहाँ पर आपका outlet की जरूरत पड़ती है.
ओके अभी बिकॉज ऑफ दिस रोटेशन कनेक्टिंग रॉड बट दिस रोटरी मोशन ऑफ कनेक्टिंग रॉड सॉरी शाफ्ट इज कन्वर्टिंग इनटू रेसिप्रोकेटिंग मोशन ऑफ दिस कनेक्टिंग रॉड ओके रोटरी मोशन ऑफ दिस शाफ्ट इज कन्वर्टेड इनटू रेसिप्रोकेटिंग मोशन ऑफ दिस शाफ्ट सो व्हाट हैपन व्हेन दिस डायफ्राम इज कनेक्टेड टू कनेक्टिंग रॉड व्हेन दिस डायफ्राम कम्स आउट कम्स डाउन व्हाट विल हैपन ये जो कंबशन चेंबर है इसकी साइज बढ़ेगा क्योंकि डायफ्राम नीचे गया है तो हेड कवर के बीच में और डायफ्राम के बीच में जो गैप है वो बढ़ेगा उससे क्या होगा सक्शन क्रिएट होगा और ये जो यहाँ से एयर आ रही है एयर अंदर आएगी अंदर आने के बाद अब कनेक्टिंग रॉड जैसे ऊपर जाएगा इट टेक्स डायफ्राम टू दी अपर साइड सो व्हाट विल हैपन व्हाट एवर एयर कमिंग एयर और गैस कमिंग इन साइड इन बिटवीन दी हेड कवर एंड डायफ्राम इज कंप्रेस्ड बिकॉज ऑफ कंप्रेशन इज प्रेशर इंक्रीज है दैट इज व्हाई दिस एग्जॉस्ट वाल्व गेट ओपन एंड दिस कंप्रेस्ड एयर गो आउट ओके सो अगेन एयर वैक्यूम इज क्रिएटेड व्हेन दिस गोज आउट क्लियर दिस इज नथिंग बट द डायफ्राम वैक्यूम इट इज वेरी सिंपल एंड इट कंसिस्ट ऑफ वन डायफ्राम डायफ्राम हेड कवर हाउसिंग सो द गैप बिटवीन हेड कवर एंड डायफ्राम इज सक्शन चेंबर कनेक्टिंग रॉड मूविंग डायफ्राम अप एंड डाउन वॉल्स सो जैसे डायफ्राम नीचे आएगा सक्शन क्रिएट होगा डायफ्राम ऊपर जाएगा प्रेशर होगा एग्जॉस्ट वाल्व के भी थ्रू वो बाहर चला जाएगा क्लियर नेक्स्ट इज स्क्रोल वैक्यूम पंप ये हमने कल देखा है स्क्रोल रोटरी कंप्रेशन में यहाँ पर एक फिक्स स्क्रोल रहता है और एक मूवेबल रहता है दोनों के बीच में गैप भरता है तो कंप्रेस होता है और वो जो भी एयर आए वो बाहर चले जाते हैं तो ये हमने कल देखा है सो इसके ऊपर आपको एक क्वेश्चन आ सकता है राइट एंड शॉर्ट नोट में राइट एंड नोट ऑन वैक्यूम पंप आप कोई भी एक एक्सप्लेन कर दो अगर 5 मार्क के लिए आता है अगर स्पेसिफिक पूछा कि रोटरी वैक्यूम पंप एक्सप्लेन करो तो रोटरी वैक्यूम पंप एक्सप्लेन करो अगर पूछा कि डायफ्राम वैक्यूम पंप एक्सप्लेन करो तो डायफ्राम वैक्यूम पंप एक्सप्लेन करो अगर पूछा स्क्रोल तो स्क्रोल एक्सप्लेन करो लेकिन अगर सिर्फ आया कि राइट एंड नोट ऑन वैक्यूम पंप तो आप कोई भी एक एक्सप्लेन कर दो 5 मार्क के लिए अगर 8 मार्क के लिए आए तो दो या तीन भी एक्सप्लेन कर सकता छोटे छोटे डायग्राम में 8 मार्क के लिए आया तो तीनों भी एक्सप्लेन करो अगर 5 मार्क के लिए आया तो एक दो आपका जैसे टाइम हो आप एक्सप्लेन कर सकते तीनों भी एक्सप्लेन किया तो बेटर है क्लियर सो नेक्स्ट इज एयर मोटर व्हाट इज फंक्शन ऑफ एयर मोटर व्हाटएवर व्हाट इज फंक्शन ऑफ कंप्रेसर इज कंप्रेस्ड एयर सो इफ यू एक्सपैंड दैट एयर एनर्जी जनरेटेड सो टू यूजिंग दैट एनर्जी वी कैन यूज दैट कंप्रेस्ड एयर मेनी प्लेसेस So the mechanism which utilize this compressed air or the machine which utilize this compressed air to perform some specific function in that machine is called vane motors. जैसे कि अगर आपको मालूम है एयर पावर कार में क्या होता है कंप्रेस्ड एयर से की वजह से वो कार आगे जाती है तो एयर कार मोटर एयर कार इज नथिंग बट वन टाइप ऑफ एयर सो इट इज ऑल्सो वे आर सम स्पेसिफिक मोटर सो वेन मोटर It is very similar to what we explained earlier when vacuum pump or when compressor. This is the diagram जो हमने पिछले लेक्चर में देखी थी ये वेन है यहाँ से इनलेट में एयर आएगी बिकॉज ऑफ दिस वेन वो यहाँ पर कंप्रेस होगी कंप्रेस होने के बाद वो कंटिन्यूसली यूज होती रहेंगी जहाँ पर उसको यूज करना है फिर कहाँ पर यूज होता है वो बाद में देखेंगे तो ये जो इसका जो फंक्शन है हमने कल एक्सप्लेन किया है जो कंप्रेसर का काम ये दिस इज वन टाइप ऑफ कंप्रेसर लेकिन उसमें अटैचमेंट रहता है जो कंप्रेस्ड एयर को आगे यूज करता है क्लियर दिस इज एग्जॉस्ट मतलब ये कंप्रेस्ड एयर बाहर चली जाएगी दिस इज वेंट टाइप मोटर पिस्टन टाइप इसमें पिस्टन रहेगा पिस्टन की मूवमेंट की वजह से कंप्रेस होगा ये एयर फ्लो है ये इनलेट पोर्ट है ट्रांसफर पोर्ट यहाँ पे एयर अंदर आएगी और कंप्रेस होने के बाद एग्जॉस्ट पोर्ट के थ्रू बाहर चली जाएगी और बाहर जाने के बाद एक्सपांड होके जो भी उसका काम है वो कर सकते दिस आर द एडवांटेज ऑफ एयर मोटर
variable speed, easy to use, low weight, inexpensive, without damaging it, install कर सकते हैं. These are the application of air motor. Construction engineer में hand tool, mining engineer, जो भी हम अभी जो हमारे काम का mechanical application like hammering, riveting and drilling, जो compressed air use करके हम drill करते हैं या rivet करते हैं, that is nothing but one type of air motor. We are using compressed air in air motor. तो पिछले एग्जाम में एयर मोटर पे एक क्वेश्चन आया था, अब कौन सी भी एक एयर मोटर एक डायग्राम निकाल के एक्सप्लेन करो, उसके एडवांटेज देखो और उसका एप्लीकेशन भी आप लिख सकते हो 5 मार्क के लिए. दीज आर दी अदर इंडोर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट, मोबाइल पोर्टेबल इक्विपमेंट एट सी ऑन लैंड, इलेक्ट्रिकल हैजर्ड सिचुएशन, इमरजेंसी बैकअप फॉर इलेक्ट्रिक मोटर एक्सेट्रा आउटडोर. तो आपको क्या करना है, अगर आपको एयर मोटर पूछा ये तो ज्यादा हुआ है, तो ये तो वेन मोटर को एक्सप्लेन करो जिसका जिसका जो वर्किंग है, हमने पहले भी एक्सप्लेन किया है, वैक्यूम पंप में वैसा है, कंप्रेसर में वैसा है, कोई भी कहीं, तो वेन मोटर एक्सप्लेन कर दो डायग्राम निकाल के, या पिस्टन टाइप जो आपको इजी लगे निकालो, उसके बाद में उसका एडवांटेज लिखना है और एडवांटेज के बाद में एप्लीकेशन लिखना है. 5 मार्क से पिस्टन है, डायग्राम निकालो, कंस्ट्रक्शन और वर्किंग एक्सप्लेन करो, एडवांटेज लिखो और एप्लीकेशन लिखो. दिस इज सफिशिएंट फॉर 5 मार्क्स. जनरली राइट एंड नोट में आते हैं, ठीक है. सो इन दिस वे वी हैव फिनिश्ड आवर चैप्टर एयर कंप्रेसर. इसके न्यूमेरिकल भी हमने लिए, शायद उस दिन आवाज का प्रॉब्लम आता, तो जो दो न्यूमेरिकल मैंने एक्सप्लेन किए वो मैं आपको पीडीएफ में भेज दूंगा ग्रुप पे, क्लियर. सो थोड़ा आपको रिवाइज करता हूँ, हमने क्या क्या देखा शुरुआत से, जो एक्सप्रेशन लिए वो उसका स्कैन कॉपी तो अभी फिलहाल मैं आपको दिखा नहीं सकता, वो भी आपको भेज दूंगा. ये कंप्रेसर है, कंप्रेसर के क्लासिफिकेशन हमने देखे, पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट, डायनामिक. पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट मतलब जहाँ पे वॉल्यूम कम होने की वजह से कंप्रेशन होता है वो, डायनामिक बोले तो जहाँ पर एनर्जी देने से कंप्रेशन होता है, रेसिप्रोकेटिंग रोटरी, ये हमने पढ़ा. सिंगल एक्टिंग मतलब जब पिस्टन के एक ही साइड में कंप्रेशन होता है सिंगल एक्टिंग, जब पिस्टन के दोनों साइड में कंप्रेशन है तो डबल एक्टिंग. रोटरी लो लिक्विड रिंग स्क्रू स्क्रोल वेल, ये वैक्यूम पंप में भी वही के वही है. डायनामिक सेंट्रीफ्यूगल एक्शन ये हमने कल देखा. इसके बाद इसके पहले हमने रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर के जो एग्जाम में आ सकते हैं वो एक्सप्रेशन देखे, और जिसके ऊपर न्यूमेरिकल डिपेंड है वो 3-4 एक्सप्रेशन देखे, वो आपको भेज दूंगा कल आज, क्लियर. सेंट्रीफ्यूगल एक्सेल भी हमने कल देखा. इसके बाद में हमने वैक्यूम पंप देखा, रोटरी वेन वैक्यूम पंप, डायफ्राम वैक्यूम पंप, स्क्रोल वैक्यूम पंप, और भी ज्यादा है, लेकिन आप 5 मार्क के लिए आया, 6 मार्क के लिए आया, तो आप एक या दो एक्सप्लेन करें तो सफिशियंट है. 5 मार्क के लिए तो कोई भी एक एक्सप्लेन करो, एडवांटेज डिसएडवांटेज लो, टाइम होगा तो दो एक्सप्लेन करो, आपकी मर्जी. अगर एक में आप अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो तो क्लियर. उसके बाद हमने एयर मोटर लिखा, एयर मोटर पिछले एग्जाम में आया था, राइट एंड नोट ऑन एयर मोटर पे, तो आप कोई भी एक मोटर एक्सप्लेन करो, जैसे वेन मोटर है उसका एडवांटेज एप्लीकेशन लिख दो, इट विल बी सफिशिएंट फॉर 5 मार्क्स. अगर 8 मार्क के लिए आते तो दो एक्सप्लेन करो, दिस बेटर, ये आपको भेज दूंगा मैं. ये भी जा दूसरे टाइम में टर्बाइन मोटर देखो, तो सो इन दिस वे वी हैव फिनिश्ड आवर लास्ट चैप्टर एयर कंप्रेसर. टुमारो वी विल स्टार्ट अवर न्यू चैप्टर कंडेंसर, विच इज ऑल्सो इजी. उसके हम न्यूमेरिकल भी देखेंगे और थियरी भी देखेंगे, क्लियर. ओके, थैंक यू. अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं, थैंक यू. अगर कोई डाउट है तो डेफिनेटली पूछो.